शोल्डर में थोड़ा सा पेन होता है वर्कआउट के टाइम पे, और थोड़ा सा मुझे डेडलिफ्ट के बाद मेरी बैक में भी प्रॉब्लम होती है, बट वो वर्कआउट के टाइम पे ही होती है। तो ये इशू सॉल्व करते हैं अभी सुमित का, है ना, ये ट्रीटमेंट करते हैं, फिर देखते हैं क्या सुमित क्या बताते हैं। ठीक, सुमित बिल्कुल थोड़ा और पीछे जाओ, और पीछे। ऐसे रखो, ऐसे रखो। आपको सर में दर्द भी कभी बार होता है क्या? होता है ना? L4 L5 में गैप है, ठीक है, L4 L5 में गैप दिख रहा है। टेक ए डीप ब्रेथ। हाँ, बिल्कुल डाउन। अभी ठीक है, सांस छोड़ेंगे, सांस छोड़ देंगे। लंबी सांस। सुमित ने अभी हमसे सिटिंग ली है, एक सिटिंग था, अभी पूछते हैं सुमित का क्या रिव्यू है हमारी सिटिंग से लेने के बाद। और बैक पेन था, शोल्डर पेन था, अभी सुमित बताएंगे क्या है। सुमित बता दो। पहले के मुकाबले मेरा बैक पेन तो काफ़ी अच्छा है, और शोल्डर भी लगभग ठीक पे है, बट अभी अगर मुझे प्रॉब्लम होगी तो मैं सर के पास वापस आना चाहूँगा, क्योंकि मुझे काफ़ी रिलीफ मिला बॉडी को मेरी आफ्टर फर्स्ट सिटिंग मुझे बहुत आराम मिला है। ठीक है, थैंक यू सुमित। वेलकम।